नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है ऑटो एंड टेक गुरुजी में। तो ये क्विक अनबॉक्सिंग है। ये हम लोग अभी फ़िलहाल कोरियर पर ही हैं, तो उन्होंने बोला यहीं पर आप खुल कर देख लीजिए। ये है इनफोकस की तरफ से आने वाला सेट, जो कि है इनफोकस टर्बो प्लस, जो कि 8,000 रुपये में मैंने परचेज़ किया था अमेज़ोन से, जो कि आज डिलीवर हो चुका है। तो भाई लोग बोलने लगे कि यहीं पर अनबॉक्सिंग करके देख लीजिए आप, सही सॉलिड है कि नहीं, क्योंकि हम लोगों को वहीं पर खोल कर देखना पड़ता है, क्योंकि हमारी सिटी से ये काफ़ी दूर है। तो वहीं पर खोल कर देखना बहुत ही ज़रूरी बन जाता था, क्योंकि छोटी सी सिटी में प्रॉब्लम हो सकती है, जो कि कई वीडियो देखे हैं हम लोगों ने। तो उस हिसाब से वहीं पर खोलना सेफ ज़्यादा ज़रूरी होगा। 8,000 रुपये का ये लिया था भाई लोग, जो कि इनफोकस टर्बो प्लस है, जो कि 5000 mAh बैटरी, 32 GB स्टोरेज और 3 GB रैम के साथ ही आता है। तो हम लोगों ने वहीं पर इसको खोलना ज़्यादा सेफ समझा, जो कि वहाँ पर खोलकर देखने से कंफर्म हो जाता है और वीडियो बनाने से कि हाँ ये सही सॉलिड हमको प्राप्त हुआ है, जो कि डिस्प्ले वगैरह कुछ क्रैक वगैरह तो नहीं है। तो इसलिए वहीं पर ऑन करके देखना पड़ता है, जो कि छोटी सिटी में ज़्यादा प्रॉब्लम हो सकती है। इसलिए वहीं पर खोल कर देखना बहुत ही ज़रूरी है, जो कि अभी तो सही सॉलिड लग रहा है। बाकी देखते हैं आगे क्या होता है ऑन करके। तो दोस्तों, अब हम आ चुके हैं अपने घर जाने के लिए तैयार, तो स्टेशन पर हैं इस समय। तो चलिए इसको अनबॉक्स करते हैं। तो ये हमारा इनफोकस का टर्बो 5 प्लस, जो कि कुछ इस तरीके से है। इसमें आपको मेटेलिक बॉडी दी गई, हाइब्रिड सिम स्लॉट है, एक माइक्रो SD कार्ड और एक सिम लगा सकते हैं, या 2 सिम लगा सकते हैं आप इसमें। और इसमें 720p की डिस्प्ले दी गई, जो कि फुल HD को सपोर्ट ही नहीं करता है। 720p इसकी डिस्प्ले है। इसमें आपको मीडियाटेक का 6750 ऑक्टा कोर प्रोसेसर मिलता है। पहले बता देता हूँ मीडियाटेक का प्रोसेसर कैसा ये परफॉर्म करता है गेमिंग वगैरह, वो मैं आने वाली वीडियो में आपको बता दूंगा। बैटरी की बात करें तो 5000 mAh बैटरी दी गई है, जो कि किस प्रकार कैसी चलती है वो आने वाली वीडियो में आपको बता दूंगा। जो कि पीछे कुछ स्टिकर वगैरह लगा कर दिए गए हैं, जो कि इसको रिमूव कर लेते हैं। पीछे आपको ड्यूल कैमरा सेटअप मिलता है, जो कि एक कैमरा 13 मेगापिक्सल का और एक कैमरा आपको 5 मेगापिक्सल का मिलता है, जो कि ड्यूल LED फ्लैशेस में दिए गए हैं, क्रोम फिनिशिंग दी गई है। पीछे आगे आपको फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिलता है, जो कि बैक बटन का कार्य भी करता है। तो इस प्रकार से कुछ देखने को हमको ये टर्बो 5 प्लस मिलता है। जो कि इसके कैमरा सैंपल्स खुद लिए थे दोस्तों मैंने, जो कि लो लाइट में इसके सैंपल कैमरा कुछ ज़्यादा खास नहीं है, नॉर्मल सी फ़ोटो क्लिक करता है। अगर ये सही सॉलिड चला, अगर रिव्यू देने लायक हुआ तो रिव्यू करूँगा, नहीं तो कोई ज़रूरी नहीं है। नॉर्मल सा चार्जर दिया इसमें, कोई फास्ट चार्जिंग को ये सपोर्ट नहीं करता है। पहले देख चुका हूँ ये अमेज़ॉन पर, मैं कोई फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट नहीं है, क्योंकि मीडियाटेक का प्रोसेसर दिया गया है इसमें। तो देखते हैं कैसा चलता है मीडियाटेक का प्रोसेसर 3 GB रैम और 32 GB स्टोरेज में, जो कि ये नॉर्मल चार्जर है। तो दोस्तों, आने वाले वीडियो में आपको इसकी फुल डिटेल दे दूँगा, किस प्रकार से ये मतलब फुल रिव्यू कर दूँगा शायद मैं इसका। तो ये है कुछ दिखने में हमारा। लुकिंग वाइज तो बेटर है दोस्तों, 175 ग्राम का समथिंग है, तो काफ़ी हैवी वेट हो जाता है। बाकी लुकिंग वाइज तो ठीक ठाक है। ये देखिए 720p इसकी डिस्प्ले। बाकी सेटअप करके मैं आपको आने वाली वीडियो में पूरी जानकारी इसकी दे दूँगा, जो कि तो दोस्तों हमारे